अभी सितंबर 2025 में पंजाब में आई भयंकर बाढ़ के बारे में तो आप सभी ने सुना होगा। पंजाब एक मैदानी इलाका है, उसके बावजूद भी पंजाब में बाढ़ क्यों आई, इसके पीछे के कारण क्या आपको पता है? पंजाब में 3 नदियां बहती हैं, मुख्य रूप से सतलज, ब्यास और रावी। ये नदियां पहाड़ी इलाकों से आती हैं और इस बार पहाड़ी इलाकों में भयंकर बारिश होने की वजह से पंजाब के जितने भी बांध हैं वो पानी से लबालब भर गए। खतरे के स्तर से ऊपर जाने के बाद इंजीनियरों ने इनके गेट खोल दिए। इसकी वजह से एक्सेस ऑफ वाटर पंजाब में ज्यादा हो गया।